थैंक यू डन फील हो रहा था तो उसका पूरा का पूरा उसने एंगर एग्नी पावर सब कुछ कॉम्बिनेशन क्रिएट करके एक बार में एक फ्लो में ये गाना लिख दिया. सो आगे की स्टोरी ये सुनाएंगे. Now that you brought up the topic, actually how I wrote the song was in so third day Ganpati tha last year, and I had taken 4 hours to reach home from Juhu to Versova. So I was very frustrated and I wasn't able to sleep because they were playing Dhol till 3. I started writing my song at 3. About first I did a little research about Ganpati's origin and to know his story. Why do we celebrate? That was my biggest question, like why. After I came to know, I realized that how the whole concept of celebrating Ganpati has changed. First, it was about the whole freedom struggle, which Tilak started. I don't know if you all know this, but Ganpati Chaturthi started with Lokmanya Tilak. It was only celebrated by kings. And now, because of Britishers' rule, they didn't allow us, Indians to meet and gather and group and organize. I'm going off topic. So within 6 hours, I wrote the song, I sang the song, and I found a loop and I just put it on it. So the actual music, what you hear right now, is made now, but the whole rapping and everything was made a year ago in the night. So I have a lot of songs in me that I just feel. I'm not your typical rapper and I can't be, and that's not me, but I write from here. And whatever I feel, I just say. I hope you all connect. The best part of him is like whatever he says and whatever he composes is very deeply. If you can understand, agar aap lyrics samjhoge, to fir aapko samajh aayega ki usse pehle main kuch zyada bolna nahi chahunga kyunki sara hamare I remember bahut pehle kuch maine bhi kuch kiya tha aise ki jo english mein rap ho gaya tha to logon ko samajh nahi aaya tha. लेकिन आप इंग्लिश को अगर ध्यान से सुनोगे और उसके लिरिक्स को समझोगे तो आई थिंक दैट यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज द कॉन्सेप्ट बिहाइंड और इसका क्या मोटिव निकलता है एंड ऑफ द डे. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल टू बी वेरी फ्रेंक, पहले आप लिरिक्स सुनो फिर हम लोग बात करेंगे, राइट? थैंक यू फॉर सपोर्ट मिस्टर ऋषि सिंह. Then the second backbone, Miss Tishika Jain, hamari Sanskrit gayika. Then comes the painter who painted me. I am the part of her painting, Miss Vijaya Lakshmi, artist Vijaya Lakshmi. Then comes my Ruchi ma'am, Ruchi Sharma ma'am, who made me dance Kathak. Kathak, I would like to tell you all, Kathak is the most difficult art form. Humko lagta hai hamare Ganpati Bappa. Wo coincidentally मैं रुचि मैम के पास में सिर्फ रिक्वेस्ट करने गई थी कि मैम क्या प्लीज आप ये सॉन्ग कोरियोग्राफ करोगे, और मैम का बेटा देख गया अनिल, मिस्टर अनिल शर्मा, हमारा छोटा कजन. तो शर्ट निकाल, जैकेट निकाल. ही इज माय गन्नू बाबा. ओके, एंड नाउ कम्स द टेक्निकल टीम. यू वांट टू इंट्रोड्यूस योर टीम? या प्लीज वन सेकंड. So first, Yash, my DOP. Guess what? Everybody. Yash. Oh, sorry. Okay. So then my art director, Pinsy.
Princy Nanda. She is on the entire set and everything. Then the entire costume, what you see behind her and whatever I'm wearing is designed by Priyanshi. And he has this style. Clap for sister. हमारा फैमिली का बच्चा दे बोथ हैव टोल्ड मी कि मम्मा ऐसे ही बोलेगी पर मैं ऐसे ही बोलूंगी. हमारा फैमिली का बच्चा त्रिश ठाकुर, ही हैज क्रिएटेड दिस वीएफएक्स दैट पोस्टर बिहाइंड यू सी. द ग्राफिक्स द डिजाइन इज डन बाय मिस्टर त्रिश ठाकुर. सो दिस इज आवर टेक्निकल टीम. ये सारे के सारे मेरे हीरे हैं, हीरे. इन्होंने इतनी खूबसूरती से ये गाने को इतना खूबसूरत रूप दिया है. एंड टॉप चेरी ऑन द केक, वन एंड ओनली माय डियरेस्ट, माय डार्लिंग, माय 25 ईयर ओल्ड फ्रेंड मिस्टर जयवंत ठाकरे. Who makes my face looks like this? Please, sir, please welcome. Come here, please come. My darling, the guys are here on the right side. And now, my DOP has come. He's done with his smoke. Smoking is injurious to health. See, ये होता है जब तुम्हारे साथ में एनर्जी ऑफ यूथ होती है. ये सारे के सारे फ्यूचर नहीं, आज के कलाकार हैं. इन्होंने सबने अपना पैशन, अपना पावर, अपनी ताकत मिलाकर ये गाना बनाया है. मैं हर एक को माइक दूंगी, वो अपना अपना एक्सपीरियंस इस गाने के बारे में दो शब्द बोलेंगे. आई वुड लाइक देम टू स्पीक अबाउट इट. प्लीज आई विल स्टार्ट विद मिस्टर ऋषि सिंह. प्लीज. ओके, द फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसने काम किया है दैट इज सुपर्ब विद्यान. ओके, विधान, इसको हमेशा विधान क्यों बोलते हैं? चलो चलो, कोई बात नहीं. बट टू बी वेरी फ्रैंक, फर्स्ट ऑफ ऑल अगेन मैं वापस यही बात बोलूंगा, व्हाई दिस थिंग हैज मेड, आप पहले फॉलो करो बिकॉज ऑफ द लिरिक्स. आप उसको पहले समझो, फिर उसके बाद कोई भी क्वेश्चन होगा जवाब देंगे. थैंक यू. Thank you, Akku and Vidhan, to make me be here. Bahut achha experience tha, because I have seen Bollywood for 34 years and I've seen the actors, actresses from, I don't know how many actors have gone to me. But I think the new generation is too fast. Vedati just was a kid, I knew him from that time. I suddenly grew up and he's directing a song. It was so amazing. I feel so proud. I'm so happy. I wish him all the luck and best of luck. He should rock in 2020 and do a one big blockbuster of Bollywood film. Next is Ruchi ma'am. I'm going according to seniority wise. रन से मिली मैं वैसे तो बहुत अच्छा लगा. एक लाइन बोल रही हूँ, सबने तारीफ करी और ये रियली बहुत आगे जाएंगे और बहुत प्यारा काम किया है. चाप से शरसाद घर छोड़े नहीं है. चाप से एरो एंड बो, चाप से शरसाद घर छोड़े नहीं है. अश्व समुचित राह पर मोड़े नहीं है. क्या बनाया देश का इतिहास तुमने, दूर तक पहुंचे यदि छोड़े नहीं है. तो ये जो गाना है ये आगे तक जाएगा और ऐसा जाएगा कि मेरे पूछते हुए मुझे रोंगटे खड़े हो रहे हैं.
please. And I heard the song, it related to me because I myself promote eco-friendly clay Ganesha. That's how I got connected, and it was when we spoke about it. You're the first person to hear the song. Yeah, I was the first person, and I told him, why don't you make it a video? I don't know what inspired him. Maybe that creating of clay Ganesha, talking about clay. कैसे होगा, इसमें मंत्र जाएगा, कैसे करेंगे, पर जब गाया तो इट्स बिकम समथिंग मैजिकल. एंड मैंने कभी भी गणेश जी के ऊपर ऐसा रैपिंग नहीं सुना. ॐ ह्रीं श्रीं गों गं गणपते वरवरदे सर्वजन्मे वश्मे स्वाहा. ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं गों गं गणपते वरवरदे सर्वजन्मे वश्मे स्वाहा. बहुत लोग होते हैं यहाँ पे वो एग्जाम लेने वाले जो बहुत होते हैं, मैं समझता हूँ. मैं आपको आपकी शक्ल पे देख लिया था, मैंने वहीं खड़े होके देख रहा था मैं आपको. Here comes our DOP, Miss. अच्छा, ये इसके बारे में ये बताऊंगी कि ये सबसे बड़ा बदमाश बच्चा यही है पूरी टीम में, सबसे बिगड़ा हुआ और सबसे बदमाश एंड सबसे टैलेंटेड भी. मैडम ने महाराष्ट्र में आर्ट डिजाइनिंग में नंबर वन जीता है. क्या जीता आपने, जरा बताइए बताइए. अभी हमारे साथ हैं हमारा फैमिली का बच्चा मेरी जान. एवरीथिंग, द लुक, द हेयर, द मेकअप, एवरी लिटिल थिंग, ये छोटी छोटी चेन, एवरीथिंग इज डन बाय हर हरसेल्फ, स्टिचिंग आल्सो. हियर कम्स प्रियांशु. I feel very grateful that my first project out in the industry with my family, my father and my mom. And they have helped me throughout. I haven't done that on my own. Vedanta has helped me cut the fabric, even while he's editing, directing. He has stayed up uncountable nights. He has stayed up for like a month. He's finally going to sleep tonight. And yeah, and you guys will soon see his creation. And I'm very, very, very proud to be his. Professionally involved here. वो कॉलेज में थर्ड ईयर में है और अभी तक कोई भी कहीं भी किसी के भी साथ में काम नहीं कर रही है. शी इज जस्ट अ स्टूडेंट और ये स्टूडेंट का काम है, किसी प्रोफेशनल डिजाइनर का काम नहीं, स्टूडेंट का काम है. तो आप सोच सकते हैं कि दो साल के बाद जब ये मैडम बाहर आएंगी तो क्या करेंगे. एंड देयर कम्स मिस्टर कृष ठाकुर. आप अपने बारे में कुछ कहिए प्लीज. आज इसका डे है, तो टॉक अबाउट हिम फर्स्ट. मेरा भाई, माय पेशेंस इन द पास्ट 8 इयर्स. सो ही सेंड मी द सॉन्ग 1 ईयर बैक कि ब्रो देख ब्रो क्या गाना लिखा मैंने ब्रो. एंड आई एम लाइक इट्स डैम गुड यार, इवन मोर टाइम पे रफ स्केच पे इट वाज सो गुड, आई लव्ड इट. एंड आई एम सो हैप्पी इट्स बिकम व्हाट इट इज टुडे. सो 3 इयर्स फॉर वेदांत गाइस. अनी प्लीज स्पीक वन लाइन. अनी प्लीज Come here. This boy, the day of shoot, इसके ऊपर पूरा क्ले लगाया गया था और भाई साहब सुबह 7 बजे की शिफ्ट में रात को 10 बजे तक
क्ले लगा के बैठे थे और फास्ट किया था. इन्होंने कुछ नहीं खाया था. क्यों? क्योंकि क्ले मुझे नहीं खाना. पर इन्होंने बहुत प्यारे प्यारे शॉट्स दिए. और इनकी बहन भी थी अकी, जो यहाँ पर नहीं आई है, कजिन सिस्टर. बट आपका एक्सपीरियंस प्लीज शेयर कीजिए. ये मेरा पहला शो था, मतलब पहली बार मैंने ऐसा कुछ किया. और मैं भी टेंथ में हूँ, और मतलब ऐसा लग रहा है कि मैं, मतलब कैसे बोलूँ मैं, मैं टेंथ में हूँ ना. ये अभी तक पढ़ाई कर रहा है, ये टेंथ में है. और एक ही दिन छुट्टी करके इन्होंने ये काम किया है. तो प्लीज क्लैप फॉर माय टीम. सारे पढ़ाकू हैं और पढ़ रहे हैं, और ये जनता आगे आ रही है, और इसको जरा फॉलो कीजिए. आप समझिए, ये यूथ है, हमारा भारत महान है. और हर एक बच्चा स्टार है. So let's hear and see our song, Elephant Head. I am a brand ambassador. Brand ambassador of Dwarkish Divine. It is there in Dwarka. In that project, I am the brand ambassador. So he's there over here to support this song and support the whole team. So we are going to inaugurate the cover of the song now. जय शंकर मैम. और नीचे रखिए ना, और नीचे रखिए, और नीचे रखिए. अरे फोटो वाले आ गए वो लोग. फोटो वाले फोटो मारा नहीं तो एंड में बोलेगा फोटो नहीं मारा. साउंड बंद रखिए 2 मिनट के लिए. यस फोटो इधर देखिए. फोटो मारो भाई. यहाँ पे शाउटिंग वाउटिंग कर सकते हैं. कोई जेस्टी गणपति रात को अमेरिका से आया है अपना एक्टिंग का कोर्स खत्म करके. शी इज अपकमिंग राइजिंग एक्ट्रेस. यस इट रन्स इन आवर फैमिली. मैंने आप लोगों को शुरू तो कर दिया, पर एक पॉइंट बताना छोड़ दिया. वेदांत प्लीज कम हियर. प्रियांशी वेदांत विवान राइट ऑन माय राइट. अच्छा, ये हम सारी नागपाल फैमिली है. और हम सब श्री विट्ठलदास पांचोटिया जी की, मैं थर्ड जनरेशन हूँ, ये फोर्थ जनरेशन है. ये चारों के चारों फोर्थ जनरेशन है. आपको चाहिए तो मैं आई कैन प्ले अ सॉन्ग फ्रॉम माय नाना जी फिल्म काया पलट. 1922 में बनी थी. उन्होंने फर्स्ट टॉकी फिल्म आलमारा में एज हीरो काम किया था. हमारी इंडियन हिस्ट्री है. और मेरे नाना जी वॉज फिल्म प्रोड्यूसर, एक्टर, राइटर, डायरेक्टर, लिरिसिस्ट, सिंगर, एंड ही वॉज अ ग्रेट एक्रोबैट. And now, I see so many genes of my Nana ji in him. और मेरे daddy, Mr. Mohan Nagpal, जिन्होंने भोजपुरी फिल्में, गुजराती फिल्में, हिंदी फिल्में बनाई, और उनका एक टिंच. तो ये मेरा बेटा नागपाल खानदान और पांचोटिया खानदान की लेगेसी मजबूत तरीके से आगे बढ़ाएगा. Yes, thank you. पहले तो मैंने आई स्टार्टेड विद अ सॉन्ग अबाउट गणपति. मैंने पहला सॉन्ग है मेरा गणपति के बारे में बनाया. एंड आई हैव आल्सो लॉन्च्ड माय प्रोडक्शन हाउस अक्स स्टूडियोज विद दिस सॉन्ग.
एंड यूजुअली जब भी कुछ घर लेते हैं या कुछ भी नया काम करते हैं यू स्टार्ट विद प्रेइंग टू गणपति बापा दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई हैव डन बट द सॉन्ग आई हैव मेड उसका स्टोरी ये है कि इफ गणपति वॉज हियर टुडे आज अगर यहाँ होते और ये देखते तो क्या बोलते क्या कहते हमको अबाउट हाउ वी आर ट्रीटिंग हिम दैट इज़ व्हाट द सॉन्ग इज अबाउट एंड आई हैव शोन इट विजुअली ऑल्सो एंड थ्रू लिरिक्स ऑल्सो अभी इन्होंने मुझे पूछा कि मैंने इंग्लिश क्यों चूज़ किया बिकॉज संस्कृत और इंग्लिश कुछ अलग ही जुगल बन गई अगर मैं हिंदी संस्कृत करता तो उतना फील नहीं आता एंड आई फील आई कैन एक्सप्रेस बेटर इन इंग्लिश एंड ये मेरे दिल से लिखा है ये स्टेट फ्रॉम योर लाइक और कोई सवाल तो ये एक्चुअली लिरिक्स मैंने क्या हुआ कि मैं कॉलेज से घर आ रहा था और मैं गणपति के ट्रैफिक में अटक गया और मेरा बिल्कुल ख़राब दिन था और 6 घंटा मैं अटका था ट्रैफिक में घर पहुंचने के लिए उसके बाद रात को ढोल बज रहे मेरा घर सी के पास है तो मुझे इतना फ्रस्ट्रेशन हो रहा था कि ये लोग क्यों कर रहे हैं तो मुझे जानना था कि सेलिब्रेट क्यों करते हैं तो मैंने रिसर्च किया मैंने फाइंड आउट किया और जब भी मुझे कुछ मैं सालों से जब भी मुझे कुछ दर्द कुछ बौधा करता है मैं लिख देता हूँ तो ये चीज़ मैंने थोड़ा पढ़ के लिखा है और सीधा यहाँ से आया और वो एक रात में लिखा है और कंपोज भी म्यूज़िक एक दिन में बनाया पूरा सॉन्ग फिर उसको रिकम्पोज करके परफेक्शन बाद में किया बट माइक पकड़ो एक के चलेगा आवाज आएगी ना Was born out of clay, how to say, and got killed on the same day. That's just fate, won't you say? But my father was an heir of my birthday. But I went along because he was my world, eh? So he went to kill an animal, an elephant. Now tell me this. Why am I the only kid that gets worship? That's kind of sicker. I can't kill a peacock, that's feminine. I get it, because they can't get my origin, that's definite. It's time to switch. They gave me 100 names, they gave me 1 billion homes. They came and visited me, oh, how the wizards grow. The world just keeps getting sick, and they think I'm a medicine to make it like it was at its genesis. You are his nemesis, that's definite, you can't pretend. So why bother and just try to sing, give it a ring. अरे मेरी मॉम के मतलब उनके बिना तो मैं कुछ हूँ ही नहीं क्योंकि लिटरली फ्रॉम द स्टार्ट वही है मेरे माँ वही है मेरे बाप मतलब आप समझ लीजिए फिर जो भी मैं हूँ इनके वजह से सच बोलूं तो इसने मुझे सरप्राइज दिया है अभी तक इसकी इंजीनियरिंग का रिजल्ट भी नहीं आया है अभी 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 रिजल्ट आएगा और प्रैक्टिकली ये है ना वर्टिकल फार्मिंग कर रहा था एंड हिज इन हिज कॉलेज His college, your college? His college. He won the prize. Inke principal ne. One of the best projects selected and I had already got investors for the company. So I was all set to making establish my company. But pata nahi, mera dil nahi lag raha tha. Aur ye banaya maine. So I'm like, yehi kar raha. He has, isne pehle bhi ek web series create ki hui hai. Jahan pe first person point of view पूरी वेब सीरीज़ है वेब सीरीज़ का नाम है चॉइसेस विच ही विल बी अपलोडिंग ऑन हिज चैनल द एकेडेलिप्सी एंड दैट इज़ लाइक इट्स अ गेम ओके आप खुद आप हीरो हो और आप खुद अंदर जाके फिल्म में जाकर सारा का सारा एक्शन आपके साथ हो रहा है सो दैट यू विल गेट टू सी ऑन हिज चैनल दैट्स चॉइसेस इसके पहले इसने एक शॉर्ट फिल्म बनाई I had made short film Abuse, उसके अंदर इन्होंने post production किया I was like surprised कि ये बच्चा करना क्या चाहता है I am completely into films, मेरा कोई भी plan नहीं था कि मेरे दोनों में से एक भी बच्चा film industry में जाएगा because both of them are technically very sound,
भाई साहब ने इंजीनियरिंग की, मैडम फैशन डिजाइनिंग कर रही है. तो देर वॉज स्टिल टाइम एंड सडनली दिस सॉन्ग हैपन एंड इट्स, आप लोगों ने देखा, पता है आप लोगों ने कैसा आपको लगा, हाउ डू यू लाइक इट, यू नो इट. एंड सबसे बेस्ट पार्ट अबाउट दिस सॉन्ग इज, मैं घर में पूजा करती रहती हूँ. मैं बहुत सालों से अथर्व शीर्ष पाठ घर में सुबह उठते ही बोलती हूँ. हनुमान चालीसा मेरा रूटीन है, मैं प्रेयर्स करती हूँ. तो इसलिए ना बहुत सारे मंत्रस घर के बैकग्राउंड में बहुत सुने, बहुत मंत्रस सुने. प्लस उसके दिमाग में जो भी एंगर था, जो भी चीज़ थी गणपति बापा को लेके, और उसने उस चीज़ को पापा को लेके नहीं थी. नहीं नहीं, इट्स लाइक जो हमारे आइडल के साथ में जो अन्याय हो रहा है. आप वर्शिप मत करो ना, अगर आप उसको ऐसा ट्रीट करोगे, या फिर ऐसा ट्रीट मत करो या फिर वर्शिप मत करो, ये दोनों चीज़ इज माय इशू. व्हाट इनका मैंने भी गाना बहुत बार बार सुना है. बहुत बहुत ही गहरी सोच है कि हम हमारे आइडल्स को प्रे करते हैं, पूजा करते हैं, घर पर लाते हैं. हमको ये चाहिए कि हम विसर्जन करें, तो विसर्जन के बाद हम हमारे नेचर को, हमारे सिस्टम को और हमारी ह्यूमन लाइफ को डिस्टर्ब ना करें जितना हो सके. क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग भी हो रहा है. रिसेंटली अमेजोन में पूरे के पूरे जंगल, 20% जंगल जल चुका है. आरे का इतना बड़ा इशू क्रिएट हो गया है, ऑलरेडी बहुत सारे केसेस हो रहे हैं. आपको पता है कि हमारी पर्सनल लाइफ कितनी इफेक्टेड है, बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ों से इफेक्टेड है. और अगर आज का यूथ ये सोचता है, नेचर के बारे में सोचता है और उसके बारे में सोच के कुछ गाना बनाता है और उसको फ्यूजन क्रिएट करके अपनी जनरेशन के सामने प्रेजेंट करना चाहता है, तो आई फील यू ऑल शुड सपोर्ट दिस काइंड ऑफ अ कॉजेस और ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे चीज़ों को एनकरेज करना चाहिए. दैट इज़ व्हाई आई हैव एनकरेज हिम टू कम्प्लीट दिस विजन एंड कम्प्लीट दिस सॉन्ग. थैंक यू. देखो ये क्या है ना, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में पगार अच्छा मिलेगा, जॉब अच्छी मिलेगी. उसने अभी खत्म कर लिया है. 9 to 5 सैटरडे संडे, पर क्या करें, इसके अंदर जो खून है विट्ठल दास पांचोटिया जी का, वो उछाले मार मार के बाहर आ रहा है. मेरे नाना जी और इनके ग्रेट ग्रैंडफादर बोल रहे हैं, बेटा उनका नाम विट्ठल और ये वेदांत. तो अभी इनके आगे मैं क्या करूँ, मैं तो हाथ जोड़ सकती हूँ बस कि बाबा आपको जो करना है सही है, हम आपके साथ हैं. तो अभी आने वाले दिनों में हम देखते हैं खान को टक्कर देने वाले. ऐसा कुछ भी नहीं, पहले डायरेक्टर ही बेसिकली इनको व्हेन ही वाज 18 लीड में फिल्म ऑफर हुई थी. ही सेड नो आई डोंट वांट टू डू इट. इसका पूरा का पूरा पूरा फोकस टेक्निकलिटी में. आज ये लड़का कम से कम 10 दिन हो गए सोया नहीं है. 27 तारीख को शूट किए हैं और आज 5 तारीख को गाना लॉन्च किया है. एक दिन एक रात एक मिनट नहीं सोया है, एक मिनट नहीं सोया है कंटिन्यूसली. ये सारा का सारा आर्ट वर्क हो या फ्लैक्स क्रिएट करना हो या वो गाना प्रेजेंट करना हो, सब कुछ इसने अपने हाथ से किया है. मैंने सिर्फ सपोर्ट किया है, बाकी सब इसने किया. सो इट्स अ पैशन. मुझे बहुत अच्छा लगा. मैंने बचपन में भरतनाट्यम सीखा हुआ है एंड वो जीन्स थे अंदर. 2 साल मैंने बचपन में भरतनाट्यम सीखा हुआ है और अब कथक इज़ माई बिलव डांस. बट कथक इज़ वेरी टफ, बहुत ही सारा प्रेयर्स, डेडिकेशन और फोकस चाहिए. तो मुझे ये गाना परफॉर्म करके बहुत अच्छा लगा. आई वुड लाइक टू कॉल जयवंत, प्लीज कम. एक्चुअली ये इज समथिंग वेरी नाइस. आज का जो जनरेशन है वो इस चीज़ को इतना इम्पोर्टेंट दे रहा है एनवायरनमेंट के लिए, बिकॉज दिस इज़ नॉट सो ईजी. मीन्स आज का एक नया जनरेशन है जो अलग ही तरीके से उनका एक बिहेवियर है, अलग ही तरीके का उनका रहन सहन है. बट ये जो लड़का है इसको मैं बचपन से देखते आ रहा हूँ, बिकॉज ऑल ऑफ अ सडन अ चेंज, विच इज़ सच अ गुड चेंज. जब मुझे आपको नहीं बताया कि ऐसा एल्बम कर रहा है, वॉज वेरी हैप्पी एंड मीन्स दिस इज समथिंग वेरी यूनिक.
यानी ये एक अच्छा मैसेज उसने हमारे न्यू जनरेशन के लिए पहुंचाया है, जो अभी हमारे जो गणेश उत्सव होते हैं उसके बाद जो विसर्जन के बाद जो हमारे गणेश मूर्ति की जो विटंबना होती है उसके बारे में बहुत अच्छी तरह उन्हें एक रैप के तौर पे उन्होंने एक रैप बना के लोगों की तरफ सामने लाया है। आई होप लोग उसको अप्रिशिएट करें। ओके, अबाउट दिस सॉन्ग, मैं इस गाने के बारे में बोलना चाहूँगा। जो पहली बात है वो सॉन्ग का मोटिव जो है उसको आप थोड़ा सा गौर करें। अगर वो इसलिए गौर नहीं हो पाएगा, बेसिकली आई कैन अंडरस्टैंड इट्स इन इंग्लिश एंड जो रैपिंग भी है वो इंग्लिश में है। लिरिकली कंटेक्ट अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो दैट इज़ लाइक आपको समझ आएगा कि व्हाई दिस सॉन्ग हैज़ बीन मेड। फर्स्ट ऑफ ऑल विद्यान हैव डन अ ब्यूटिफुल जॉब। उसका खुद का एक कॉन्सेप्ट था, उसका एक बेबी है ये जिसको हमने ब्रॉड अप किया एंड आई वर्क फॉर हिम एज अ ब्रदर एज अ फादर एज एवरीथिंग द फर्स्ट ऑफ ऑल एंड आई होप दिस थिंग अप्रिशिएटेड बाय एवरीवन। देखो मैं ज़्यादा कोई इतना उस लेवल पे नहीं हूँ कि भाई मैं बिल्कुल आपको आई एम नॉट अ वेरी मीडिया काइंड ऑफ गाय, आई एम वेरी पर्सनल। सो दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू इंटरेक्ट यू गाइस। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो सच्चाई है वो सच्चाई है, जो सच्चाई नहीं है तो वो सच्चाई नहीं है। आई वर्क्ड एंड वो रिजल्ट आपको सुनाई दे रहा है एंड दैट्स इट। That is truly very true. Hi, I'm Priyanshi Mistry, I'm the dance sister, the artist sister. So, ये जो गाना उसने बनाया है, उसने गणपति विसर्जन के बारे में बनाया है। The Ganpati that are made, they're all polluting the environment and the global warming that is happening right now. It is a very, very, very important concern, and that's what Vedant is trying to talk about. This is one of his songs that he has released right now because global warming is such a big concern. All of his other music that he's going to release very, very soon is more personal and more about his experiences in life. But this song is something really close to his heart. He made it over a year ago, and I think everyone who listens to it should pay close attention to the lyrics and try to understand what he's trying to say. Not just listen to it as a commercial song, but as a message that he's trying to give to the world today about global warming, pollution, and how a festival like Ganesh Chaturthi can make such a big difference in saving the environment. Thank you. इस वीडियो में जो मूव्स लिए हैं वो हम पांच तत्व को बता रहे हैं, क्षिति जल पावक गगन समीर, इन पांचों तत्वों का समन्वय है और उसको हम फील कर रहे हैं शांति के रूप में। तो ये इस वीडियो का मतलब है जो मैंने प्रस्तुत कराया डांस के माध्यम से, और ये वीडियो बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छे इसके वर्डिंग्स हैं। लेट्स होप अच्छा जाए। थैंक यू वेरी मच। But I never knew that he's a wonderful musician, he's a good singer, and I wish him all the best for his future. He's a very talented guy, he's very young, and he has a best of future. That's what I wish. That's it. I'm more successful as a rapper, as a producer, as an actor also. Because he does a very good acting, what I see. All the best wishes, yeah. Yeah, he's good acting. Yeah. So, thank you. Yeah, we wish Vedant all the best for his future. And as Vishal mentioned, we know him as a good director. So now he's a multi-talented guy. So wish him all the best and very good song. Thank you.